अच्छाई की तलाश करें। बहुत समय पहले एक सुंदर पहाड़ी गांव में सोमू नाम का एक दयालु किसान रहता था। सोमू के पास 2 बड़ी बाल्टियां थीं, जिन्हें वो एक मजबूत लकड़ी के डंडे के दोनों सिरों पर लटकाकर रोज नदी से पानी लाने जाता था। वो अपनी दोनों बाल्टियों का बहुत ख्याल रखता था। उन दोनों बाल्टियों में से एक बाल्टी बिल्कुल नई और चमकती हुई थी, जिसका नाम चमक था। दूसरी बाल्टी थोड़ी पुरानी थी और उसमें एक छोटी सी दरार थी, जिसे सोमू प्यार से रिमझिम बुलाता था। रिमझिम को हमेशा डर रहता था कि कहीं वो टूट न जाए। सोमू रोज नदी तक जाता और दोनों बाल्टियों को ऊपर तक पानी से भर लेता, लेकिन जब तक वो पहाड़ी चढ़कर अपने घर पहुंचता, रिमझिम की दरार से पानी रिसने लगता था। घर पहुंचते पहुंचते रिमझिम का आधा पानी रास्ते में ही गिर जाता था। चमक को अपनी खूबी पर बहुत गर्व था। वो अक्सर रिमझिम से कहती, देखो मैं कितनी काबिल हूँ। मैं मालिक के लिए पूरा पानी घर ले जाती हूँ और तुम आधा पानी रास्ते में ही गिरा देती हो। रिमझिम ये सुनकर और भी दुखी हो जाती। 2 साल बीत गए। रिमझिम को लगने लगा कि वो किसी काम की नहीं है। एक सुबह जब सोमू नदी से पानी भर रहा था, तो रिमझिम ने अपनी चुप्पी तोड़ी। उसने धीमी आवाज में कहा, मालिक, मुझे खुद पर बहुत शर्म आती है। मेरी कमी की वजह से आपकी आधी मेहनत बेकार चली जाती है। सोमू ने रिमझिम की बात सुनी और धीरे से मुस्कुराया। उसने बड़े प्यार से कहा, उदास मत हो मेरी प्यारी रिमझिम। क्या तुमने आज घर लौटते समय रास्ते के किनारों पर ध्यान दिया है? आज जब हम वापस जाएंगे तो तुम जमीन की ओर देखना। जैसे ही वे पहाड़ी के रास्ते पर वापस चलने लगे, सोमू ने रिमझिम को रास्ते की एक तरफ दिखाया। वहां सुंदर रंग बिरंगे फूल खिले थे, जिनकी खुशबू चारों ओर फैली हुई थी। रिमझिम ये देखकर अपनी उदासी भूल गई और उन फूलों को निहारने लगी। सोमू ने कहा, देखा तुमने? ये सुंदर फूल सिर्फ तुम्हारी तरफ ही खिले हैं। मुझे हमेशा से पता था कि तुम में एक दरार है और तुम पानी गिराती हो, इसलिए मैंने रास्ते के इस किनारे पर फूलों के बीज बो दिए थे। हर रोज जब हम नदी से लौटते थे तो तुम्हारे रिसते हुए पानी ने अनजाने में ही इन बीजों को सींचा। अगर तुम वैसी नहीं होती जैसी तुम हो, तो आज ये रास्ता इतना सुंदर और खुशनुमा नहीं होता। तुम्हारी कमी ने ही इस सुंदरता को जन्म दिया है। अब रिमझिम के पास उदास होने की कोई वजह नहीं थी। उसे समझ आ गया था कि वो बेकार नहीं है, बल्कि उसकी कमी में भी एक बड़ी अच्छाई छिपी थी। सोमू, चमक और रिमझिम अब हर रोज खुशी खुशी उस फूलों भरे रास्ते से गुजरते थे।